अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए जी, हमारे पास ये सैमसंग का नोट 10 लाइट फ़ोन आया है। इसमें एक मसला था, इसके कैमरे ऑन नहीं हो रहे थे। वो हमने मसला इसका 2 दिन पहले ही सॉल्व कर लिया था। दूसरा, इसमें एक एरर आ रहा, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, 112 इमरजेंसी के ऊपर। ठीक है जी, सिम इसमें हमने डाली भी नहीं है, फ़ोन खुला हुआ है। देखो, आईफोन में ये स्पीकर अक्सर जब इसके ऑडियो कोडेक ख़राब हो तो आईफोन के अंदर ये स्पीकर हाइड हो जाता है। स्पीकर का जो लोगो है हाइड हो जाता है, लेकिन यहाँ पे स्पीकर का लोगो जो अपीयर हुआ हुआ है। और सैमसंग के जितने भी आप मॉडल है उस सब में जो स्पीकर वाला लोगो है ये अभी देखो ऑफ नहीं होगा, ये ऐसे अपीयर हो जाता है, ऐसे अपीयर हो जाता है। आईफोन में हाइड हो जाता है और सैमसंग में अपीयर हो जाता है। तो हिंदी में इसका किसी ने वीडियो नहीं बनाया इस मसले में ना, तो हिंदी ज़बान उर्दू में है, तो इसीलिए हम बना रहे ताकि आपको उर्दू जो हमारे भाई समझने वाले हैं उनको आसानी से समझ आ जाए। अगर किसी भी सैमसंग के फ़ोन में ऐसे स्पीकर जो है वो अपीयर हो जाता है तो ये ऑडियो कोडेक से ही मसला आता है। तो अब मैं आपके सामने ऑडियो कोडेक इसका जो आईसी है वो मैंने देखो यहाँ मिल नहीं रही थी, तो हमने ऑनलाइन मंगवाई, इसको 1 दिन लगता है। तो ये फिर आईसी हमारे पास आ चुकी है, नई आईसी। तो आपके सामने अब हम इसको इंस्टॉल करते हैं और इस मसले को आपका फ़िक्स करके आपको दिखाते हैं, क्योंकि वीडियो लंबी बन जाती है बाज़ औक़ात इस तरह के मसलों में। इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि वीडियो लंबी ना बने और आपको बआसानी मसले का सॉल्व हो जाए। अगर आईफोन में ये आपका हार्ड है और ना माइक काम कर रहा, ना वीडियो कॉल पे आपकी बात हो रही है, ना वीडियो कॉल आफ्टर 30 सेकंड या 1 मिनट बाद अगर कट जाती है, अगर ये ऑडियो कोडेक ख़राब हो ना कि आपकी कम्युनिकेशन नहीं होती, इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। क्योंकि आपकी जितनी भी कम्युनिकेशन है वो ऑडियो कोडेक से होके ही आगे ट्रांसफ़र होती है, आपका जो भी कम्युनिकेशन है। तो इसीलिए ये आपकी कम्युनिकेशन जब आप किसी से करना चाह रहे हो वीडियो कॉल, तो देखो वो 30 सेकंड बाद आपकी कॉल जो है ना उसके ऊपर एक एरर आएगा मखसूस, उसके बाद फिर वो आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है। तो ये आईफोन में भी सेम मसला आता है, लेकिन उसमें हाइड हो जाता है। यहाँ पे इसका लोगो जो है स्पीकर का अपीयर हुआ हुआ है। तो आइए इसको 5 मिनट के अंदर हमने आपको सॉल्व करना है और करके दिखाना है, क्योंकि वीडियो लंबी ना बने। तो मैंने फ़ोन सारा खोला हुआ, कैमरे का मसला था, हमने कैमरे इसके चला लिए सारे, ओके कर दिया हुआ फ़ोन। तो ये किसी डॉक्टर साहब का है, तो अभी हम उसको करने जा रहे हैं। नोट 10 लाइट के हमने बहुत सारे मसले हल किए पाकिस्तान में, तो अभी हम करने जा रहे हैं। देखिए अभी उस्ताद जी इधर सिस्टम चल रहा ना, अभी चल रहा ना वीडियो चल रहा है। हाँ, बस इसको लाइव रखना अपने से। तो अभी आईसी आपके सामने निकाले ना हम, ताकि आप लोगों के लिए भी आसानी हो और मुझे भी आसानी हो रिपेयर करने में। आईसी मैंने निकाल के दिखाई आप लोगों को, ठीक है जी। आईसी को मैं ज़रा चेक करूँ, रीबाल हुआ है, हाँ जी ठीक है, रीबाल है, हमें इसको साथ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक हो गया। तो अपने पहले जो पुरानी आईसी लगी उसको रिमूव करो, ठीक है भाई। रिमूव करें ना पहले पुरानी को। थोड़ा पेज, किसके कैमरे आपने इधर ढक्कन के साथ चिपकाए हुए। ये तरीका गलत है यार, ये कहीं से गिर जाएंगे, ठीक है। अभी हमने थोड़ा पेस्ट ले लेना इधर से, और पुरानी आईसी तो हम पहले रिमूव कर ले। आप बस आपने इधर ही फोकस करना, देखो कैमरे को इस तरफ कर, थोड़ा इधर उधर करो ताकि कैमरा जो है ना ऐसे इधर फोकस रहे। तो ये लाइट टिप टिप क्यों कर रहे हैं? ऐसे रखो, या लाइट ट्यू ट्यू नहीं करना चाहिए लाइट को इस तरह ब्लिंक। तो अभी मैं ऑडियो कोडेक को रिमूव कर रहा हूँ। अब आप देखते रहना मेरे साथ। कितनी मिनट की वीडियो बन रही है यार? ये 4 मिनट की बन गई है, 3:45। ठीक है, अभी बस हो जाता है, ये 2 मिनट लग जाना। ऑडियो कोडेक मैंने रिमूव कर लीजिए, ठीक है। पुरानी ऑडियो इसी तरह छोड़ दें। ये पुरानी ऑडियो कोडेक आ गई। अब हम इसको सफाई करने जा रहे हैं ताकि मैं इसको साफ़ करूँ। थोड़ी सफाई हो जाएगी, इसको छोड़ दो बस इधर फोकस करते हैं। आइए ज़रा, मेरा सोल्डिंग आयरन जो है थोड़ा गर्म हो जाए, फिर इसको मैं साफ़ करूँ सही से प्रॉपर, क्योंकि हमने नई कोड़े का बिठानी है, तो उसके लिए इधर सफाई होना बहुत लाजमी है, समझ गया। कोई भी नहीं आईसी बिठाने से पहले या आफ्टर रीबाल आपने जो पहले का नीचे बबल बने होते हैं, जो पेस्ट लगा हुआ है, ठीक है, वो आपने रिमूव ज़रूर करना है, ताकि हमें बार बार कोई मसला ना आए। साफ़ हो गया है, ठीक है जी।
अभी हम इसको वॉश करने लगे। बोला उधर जाओ यार आप, आईसी ये देख सकते हैं आप, मैंने नीचे से सारे साफ़ कर लिया। अभी आईसी इंस्टॉल करते हैं इसी तरह। सफाई आपने ज़रूर करनी ताकि आईसी जो है आसानी से बैठ जाए। अभी मैं सबसे पहले आपको आईसी इसकी लोकेशन देख लूँ, इसकी मैं लोकेशन कहाँ है जी, आईसी की लोकेशन कहाँ है। हाँ ठीक है, लोकेशन ऐसी है इसकी, ठीक है जी। LC ये जो ऑडियो कोडेक है ना, इसमें अक्सर ख़राब हो जाता है, तो आपने ध्यान रखना इधर थोड़ा बहुत। iPad है 5 जनरेशन है, 35,000 का मिलेगा। ठीक है, आईसी मैंने बिठा लिया डायरेक्शन देख के। 4GB 64 तो अब आपने अभी हम आपके सामने इसको फिक्स कर रहे हैं। 6 मिनट की वीडियो बन गई यार, ये लंबी नहीं गई वीडियो। बाद में तेज़ कर लेना, बीच में कट के जाएंगे। तेज़ तो नहीं करना ना, हमने रियल उस पर करना है ना यार। अब आप देखते जाए आईसी कैसे खुद लग रही है। अब मैंने कुछ भी नहीं किया, देखे आईसी खुद ही मूवमेंट कर रही है। मैंने हल्की सी पेस्ट रखी हुई है, तो आईसी अभी आप देखते जाए, ये अपनी जगह पे खुद फिक्स हो जाना है, इसने मैंने कुछ भी नहीं करना। तो अब आप देखते जाए, इट इज़ वेरी इजी टू इंस्टॉल। ठीक है, कोई भी आईसी बहुत आसानी से इंस्टॉल हो सकता है, लेकिन आपके उसके लिए अच्छे स्किल्स होने चाहिए, अच्छा एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऑडियो कोडेक चेंज करने से पहले आपको और भी मसले देखने पड़ते हैं। इसमें कोई कैपेसिटर भी शॉर्ट हो सकता है, इसमें हाफ शॉर्टिंग हो सकती है। ऑडियो कोडेक आसानी से ख़राब नहीं होते, लेकिन किसी टेक्नीशियन ने इस पर बहुत सारा अप्लाई किया, शायद उस वजह से ये ख़राब हुआ हो। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम रखते हैं, अभी कुछ सेकंड के लिए हम रखेंगे ताकि ये 11 Pro उसके बाद हम इसकी सफाई कर रहे हैं। देखो ये साफ़ हो चुका है, आईसी आपकी इंस्टॉल हो चुकी है भाई। देखो लोकेशन भी इसकी, ठीक है, A to Z नीट एंड क्लियर। ये आईसी आपकी इंस्टॉल हो चुकी है। ठीक, तो आईसी इसकी कंप्लीट इंस्टॉल हो चुकी है। वीडियो हमारा लंबा बन रहा है, तो हम ज़रा जल्दी से फ़ोन में इसको इंस्टॉल करते हैं और अल्लाह का नाम लेके हम इसको चेक करते हैं अभी कि हमारा प्रॉब्लम जो था ऑडियो कोडेक वाला वो सॉल्व होता या नहीं है। तो अब हम इसको छोड़े, इंटरनियर को हम इंटरनियर की लगाने की फ़िलहाल ज़रूरत हमें नहीं है। ठीक है जी, तो हम फ़ोन को ऑन करें ज़रा। फ़ोन ऑन हो चुका है जी। सम टाइम ये नहीं भी होता, तो हम इसके अंदर दो और ऑडियो लगे हुए, हम उनको भी चेक करेंगे। ऑडियो एम्पलीफायर इसका भी चेक करेंगे हम। ऑडियो PA लगा हुआ, हमने उसको भी चेक करना है इसका। लेकिन उम्मीद है यहाँ से मसला सॉल्व होगा। चेक करते हैं इमरजेंसी के ऊपर 911 जो इसमें स्पीकर का इशू आ रहा था, अभी हमारा सॉल्व होता है या नहीं। मसला हमारा सॉल्व हो चुका है। देखिए जी, जो प्रॉब्लम था इस पे लाउड स्पीकर आपके सामने जहाँ पे अपीयर हुआ था लोगो, वो हमने प्रॉब्लम इसका सॉल्व कर दिया। अभी आपका स्पीकर का ऑप्शन बाकायदगी से काम कर रहा है। ठीक है जी, तो अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर ज़रूर करना है।